नमस्कार दोस्तों, अभी भी मौसम विभाग की तरफ से राजस्थान को लेकर एक रेड अलर्ट हाई अलर्ट जारी किया गया। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान के इन जिलों में अगले 24 घंटों के दौरान भारी मौसम में बदलाव और कुछ जगहों पर छिटपुट बारिश तो कुछ जगहों पर भारी ठंड का प्रकोप देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना, एक एक करके जो है राजस्थान के सभी जिलों की मौसम की जानकारी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। वही दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों, हमें नीचे कमेंट करके बताइए कि आप राजस्थान के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप राजस्थान में कहाँ पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों, राजस्थान के अजमेर, अलवर, बांसवाड़ा, बारा, बाड़मेर, भीलवाड़ा, बीकानेर, भरतपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, चूरू, दौसा, धौलपुर, डूंगरपुर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, जयपुर, जैसलमेर, जालोर, झालावाड़, झुंझुनू, जोधपुर, करौली, कोटा, नागौर, पाली, प्रतापगढ़, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सीकर, सिरोही, टोंक, उदयपुर, इन 33 जिलों की मौसम की जानकारी बताऊंगा। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। अभी भी मिली मौसम की जानकारी के मुताबिक राजस्थान में पिछले कई दिनों से शीतलहर चल रही है और पाला भी पड़ रहा है और अब धीरे धीरे न्यूनतम तापमान में वृद्धि होने की संभावना है, जिससे शीतलहर हट जाएगी और अगले एक सप्ताह तक जो शीतलहर चलने की संभावना काफी कम नजर आ रही है। इसी बीच एक नया पश्चिमी विक्षोभ जम्मू कश्मीर को प्रभावित करने वाला है। इसकी वजह से राजस्थान के कई जिलों में अगले 3 दिनों तक जो है दोस्तों बारिश होने की संभावना है। आगामी बारिश का स्पेल से प्रभावित होने वाले जिले जो है ना, वो है श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, दौसा, सीकर, करौली तथा जयपुर हो सकते हैं, यानी कि यहाँ पर बारिश होने की संभावना है और वर्षा की गतिविधियां उत्तरी जिलों में अधिक रहेगी तथा बाकी जिलों में जो है हल्की वर्षा की संभावना और कई जगहों पर बारिश के साथ बादलों की जो है गर्जना और बिजली गिरने की संभावना है, यानी कि दोस्तों बिजली भी गिर सकती है कई जगहों पर। यानी कि दोस्तों, राजस्थान में अब जो है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी मौसम में हमें बदलाव देखने को मिल सकता है और एक बार फिर से राजस्थान में जो है कई जगहों पर भारी से भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों, इस महीने राजस्थान के मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदला हुआ लगने वाला है। लगातार तापमान में गिरावट के साथ शीतलहर चलने के और हाड़ कांपने वाली सर्दी से जनजीवन काफी ज्यादा जो है अस्त व्यस्त हो चुके हैं। मौसम विभाग के मुताबिक इस सप्ताह में दोस्तों एक बार फिर से नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिसकी वजह से तेज साथ साथ जो है सर्द हवाएं से कुछ राहत मिल सकती है और हिमालय की ओर से चलने वाली बर्फीली हवाओं की वजह से जो है पूरी तरह से मौसम का मिजाज बदलने वाला है। मौसम विभाग की माने तो तापमान 3 डिग्री लुढ़का है जयपुर में और दोस्तों बताया जा रहा है कि बादल छाए रहने की शीतलहर चली और मौसम विभाग ने जयपुर के बताया गया कि कई जगहों पर पश्चिमी विक्षोभ प्रभावी हुआ है, जिससे बादलों के छाए रहने की साथ साथ उत्तर पश्चिमी राजस्थान में हल्की बारिश की संभावना जताई जा रही है। इससे तापमान में 2 से 4 डिग्री तक की जो है काफी ज्यादा बढ़ने के अनुमान है। साथ ही दोस्तों बताया जा रहा है कि राजस्थान में जो है अगले 5 दिनों के दौरान पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की वजह से जो जयपुर, भरतपुर, बीकानेर संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर हल्की वर्षा हो सकती है और यहाँ पर पारा कम रहने की उम्मीद है। जयपुर के जोबनेर और तापमान में भारी गिरावट दर्ज होगी। जमाव बिंदु के जो है नजदीक यानी कि 0 के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जाने वाला है। वहीं रात के तापमान में 1.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जा रहा है। जोबनेर का पारा माइनस दर्ज किया जा रहा है, यहाँ पर पारा माइनस 0.5 रिकॉर्ड किया गया है और वहीं माउंट आबू का पारा एक बार फिर से जमाव बिंदु के नजदीक चला गया है। इसके अलावा सीकर, चूरू, पिलानी, भीलवाड़ा, वंशथली सहित अन्य जगहों पर रात का पारा काफी ज्यादा नीचे तापमान में रिकॉर्ड किया गया, यानी कि भारी ठंड पड़ रही है। और मौसम विभाग ने बताया कि शीतलहर अभी भी जारी रहेगी। राजस्थान के लगभग सभी जिलों में जो है काफी ज्यादा हमें ठंड देखने को मिल सकती है। दोस्तों, आप कौन से राज्य से या गांव में रहते हैं या कौन से जिले में रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। अगर राजस्थान के अलावा किसी अन्य राज्य में रहते हैं तो भी कमेंट करके जरूर बताना। बात करते हैं दोस्तों राजस्थान की, तो मैं आपको बता दूं देश के कई हिस्सों में भारी ठंड पड़ रही है, जिसमें दोस्तों राजस्थान में जो है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान राजस्थान में कड़ाके की सर्दी के बीच काफी ज्यादा तापमान में भारी गिरावट और कई जगहों पर भारी गिरावट के साथ जो बढ़ोतरी भी देखने को मिलेगी। राजस्थान में कड़ाके की सर्दी के बीच जो है पर्वतीय स्थल माउंट आबू में पारा लगातार शून्य से नीचे बना हुआ है और दोस्तों बताया जा रहा है कि पिछले 24 घंटों के दौरान काफी ज्यादा तापमान में गिरावट दर्ज की गई और काफी ज्यादा ठंडा मौसम रिकॉर्ड किया गया है। माउंट आबू में काफी मौसम बदला और पिछले 24 घंटों के दौरान अलवर, भीलवाड़ा, भरतपुर और साथ में झुंझुनू, सीकर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ और साथ में चूरू, बीकानेर में काफी ज्यादा शीतलहर चलने के अनुमान जो है नजर आ रहे हैं, यानी कि यहाँ पर भारी ठंड पड़ सकती है। दोस्तों बताया जा रहा है कि काफी ज्यादा जगहों पर राजस्थान में भारी से भारी ठंड का प्रकोप जो है और भी ज्यादा रहेगा। राजस्थान में कड़ाके की सर्दी का जोर जो है और भी ज्यादा बढ़ने वाला है और बताया जा रहा है कि जो है मौसम विभाग के मिले जानकारी के मुताबिक दोस्तों राजस्थान में एक बार फिर से जो है काफी ज्यादा मौसम हमें बदलाव देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान में मिजाज जो है पूरी तरह से बदलेगा और फॉग यानी कि जो है कोहरा और भी ज्यादा हमें देखने को मिलने वाला है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान। और बताया जा रहा है कि राजस्थान में जो है ज्यादातर इलाकों में कड़ाके की सर्दी का सितम जारी रहेगा और दोस्तों बताया जा रहा है कि राज्य के एकमात्र पर्वतीय स्थल माउंट आबू में तापमान काफी ज्यादा गिरेगा और अगले 24 घंटों में जो है अलवर, भीलवाड़ा, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, झुंझुनू, सीकर, उदयपुर जिलों में शीतलहर काफी ज्यादा चलने के अनुमान है। वही दोस्तों भीलवाड़ा, सीकर, झुंझुनू, चित्तौड़गढ़ जिले में कुछ जगहों पर पाला और पड़ने की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों बताया जा रहा है कि कई जगहों पर जो है राजस्थान में काफी ज्यादा जगहों पर भारी से भारी ठंड पड़ने के अनुमान जताए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो कौन से जिले में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। और बात करें दोस्तों राजस्थान के नागौर की, तो यहाँ पर भी जो है काफी ज्यादा ठंड देखने को मिलने वाली है। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान नागौर में काफी ज्यादा जगहों पर जो है भारी से भारी ठंड का प्रकोप जो है और भी ज्यादा देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो कौन से जिले में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। मैं आपको बता दूं रात के समय कहाँ पर कितना तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है, तो रात के तापमान में जो है
काफ़ी ज़्यादा गिरावट आई है। अजमेर में जो है 10 के करीब तापमान, अलवर में भी 10 के नीचे, उदयपुर में 10 के करीब, किशनगढ़ में 10 के करीब, कोटा में भी 10 से नीचे, चित्तौड़गढ़ में 12 के करीब, चूरू में 11, जयपुर में काफ़ी ज़्यादा ठंडा रहा और जोधपुर टोंक में 10 के करीब, दौसा में काफ़ी ज़्यादा जो है बादल छाए रहे, बीकानेर में और काफ़ी ज़्यादा नागौर में भी भारी ठंड पड़ी है, धौलपुर में भारी से भारी ठंड देखने को मिली, बूंदी, ब्यावर, भरतपुर, भीलवाड़ा, बेवाड़ी, मकराना में भी जो है 10 के नीचे तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है, यानी कि भारी ठंड पड़ रही है। और बाड़मेर की बात करें दोस्तों, बाड़मेर में अगले 3 दिनों तक अब भारी से भारी जो है गर्मी के अनुमान जताए जा रहे हैं। और दौसा की बात करें 2 दिन के बाद भारी बादल छाए रहेंगे, छिटपुर बारिश के भी अनुमान है। और दोस्तों पाली की बात करें तो पाली में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है पाली में भारी गर्मी के एहसास और भी ज़्यादा होने वाला है। और जैसलमेर में भी दोस्तों रात के समय जो है काफ़ी ठंड और दिन के समय भारी गर्मी का एहसास हो सकता है। और उदयपुर में भारी गर्मी का प्रकोप जो है देखने को मिलेगा। जयपुर में दोस्तों जो है काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी से भारी 28 के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। नागौर में भी काफ़ी ज़्यादा जगहों पर बादल छाए हुए दिखाई दे रहे हैं। बीकानेर में भी भारी भारी जो है मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान बीकानेर में भी काफ़ी ज़्यादा जगहों पर मौसम हमें जो है बदलता हुआ दिखाई देने वाला है। यानी कि दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान देश के लगभग सभी राज्यों का मौसम जो है बदलने वाला है। और बताया जा रहा है कि राजस्थान में जो है खास करके काफ़ी ज़्यादा जो है मौसम ठंडा रिकॉर्ड किया जा रहा है। दोस्तों अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो कौन से जिले में रहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आपको बता दूं दोस्तों राजस्थान में एक बार फिर से जो है हमें मौसम में काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिल सकता है। और बताया जा रहा है कि देश के लगभग सभी राज्यों में जो है मौसम बदला हुआ है। और बताया जा रहा है कि दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान राजस्थान में काफ़ी ज़्यादा जगहों पर शीत लहर का प्रकोप और भी ज़्यादा जो है देखने को मिल सकता है। और आपको बता दोस्तों राजस्थान में जाते जाते सर्दी अपना जबरदस्त असर दिखा रही है और राजस्थान के कई जिलों में शीत लहर का चलन जो है जारी रहेगा। राज्य के एकमात्र हिल स्टेशन माउंट आबू में भी जो है इस महीने काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी से भारी ठंड का रिकॉर्ड टूटा है। और अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भी जो है राजधानी जयपुर में रात के पारे में हालांकि मामूली बढ़ोतरी हुई है, लेकिन दोस्तों बताया जा रहा है कि हाड़ कांपने वाली सर्दी भी रात को देखने को मिल रही है। और बताया जा रहा है कि अगले 2 से 3 दिनों के दौरान काफ़ी ज़्यादा जगहों पर जो है मामूली गिरावट दर्ज की जाएगी। तो बताया जा रहा है कि मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में जो है कई जगहों पर भारी से भारी सर्दी से राहत मिलने के अनुमान जताए जा रहे हैं। अलवर, भीलवाड़ा, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, झुंझुनू, सीकर और उदयपुर जिलों में शीतलहर अति शीतलहर चलने के अनुमान संभावना जताई जा रही है। वही राजस्थान के सीकर, झुंझुनू तथा चित्तौड़गढ़ जिले में कुछ जगहों पर पाला पड़ने की संभावना जताई है। मौसम विभाग का कहना है कि काफ़ी ज़्यादा जगहों पर भारी से भारी शीतलहर चलेगी और अगले 2 से 3 दिनों के दौरान भारी ठंड का प्रकोप जो है और भी ज़्यादा हमें राजस्थान में देखने को मिल सकता है। यानी कि दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मौसम बदलेगा जो कि हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। अगर आप राजस्थान में रहते हैं तो कौन से जिले में रहते हैं कमेंट करके जरूर बताना। और बताया जा रहा है कि दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान जो है कई जगहों पर बारिश की भी संभावना जताई जा रही है। यानी कि दोस्तों मैंने आपको बताया ना कि काफ़ी ज़्यादा जगहों पर राजस्थान में भारी ठंड पड़ रही है, वो ऐसा ही असर जो है हमें कई जगहों पर देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है कि 2 दिन तक जो है शीतलहर और भी ज़्यादा चलने के अनुमान जो है काफ़ी ज़्यादा होने वाले। जी हाँ दोस्तों, यानी कि राजस्थान में शीतलहर चलेगी और कई जगहों पर भारी ठंड रहेगी। और बताया जा रहा है कि अगले 24 घंटों के दौरान माउंट आबू और अलवर, भीलवाड़ा, भरतपुर, चित्तौड़गढ़, झुंझुनू, सीकर और साथ में उदयपुर जिलों में शीतलहर और भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। और वही भीलवाड़ा, सीकर, झुंझुनू, चित्तौड़गढ़ में कई जगहों पर भारी से भारी ठंड जो है हमें देखने को मिल सकती है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान। दोस्तों अगर आप राजस्थान में रहते तो कौन से जिले में रहते कमेंट करके जरूर बताना। और आपके यहाँ पर अभी मौसम कैसा है वो भी कमेंट करके जरूर बताना। आपको वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको